So here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say, you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Oh, here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say, you're my God. You're all together love, all together worth, all together. Please turn with me, Mark chapter 4. कृपया मेरे साथ मोड़ लीजिए मरकुस चौथा अध्याय. Mark chapter 4. मरकुस चौथा अध्याय. Let me read to you verse 26. और मैं आपके लिए 26वां वचन पढ़ता हूँ. 26 to 29. 26 से 29वें वचन तक. And he said, so is the kingdom of God as if a man should cast seed into the ground. फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसा कोई मनुष्य भूमि पर बीज छींटे. And should sleep and rise night and day, and the seed should spring and grow up. He knoweth not how. और रात को सोए और दिन को जागे और वह बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वह न जाने. For the earth bringeth forth fruit of herself, first the blade, then the ear, after that the full corn in the ear. पृथ्वी आप से आप फल लाती है, पहले अंकुर, तब बाल और तब बालों में तैयार दाना. But when the fruit is brought forth, immediately he putteth in the sickle, because the harvest is come. परंतु जब दाना पक जाता है, तब वह तुरंत हसिया लगाता है, क्योंकि कटनी आ पहुंची है. We've been talking about God's laws of increase. परमेश्वर के वृद्धि की व्यवस्थाओं के बारे में हम बात कर रहे थे. Last few weeks we've been talking about a particular law in which we've combined three different laws called the law of diligence, the law of obedience and the law of faith combined together. पिछले कुछ हफ्तों से जो है हम इन व्यवस्थाओं को देख रहे थे, वृद्धि की व्यवस्थाओं को देख रहे थे, जिसमें तीन भागों में विभाजित करके हम बात करते हैं, कामकाजी, आज्ञाकारी और विश्वास. The laws of diligence, obedience, and ऐसे व्यवस्थाएं कामकाजी, आज्ञाकारी और विश्वास. We need to look at it together because only then we understand how it works. इन्हें एक साथ मिलकर देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि तभी हमें मालूम चलेगा कि ये कैसे काम करती हैं. I showed you diligence is being diligent in applying yourself to the task as you work your way. काम काजी का मतलब मैंने बताया था कि जो भी काम आप करते हो उसमें अपने आप को बिल्कुल व्यस्त और काम काजी बनाना. The Bible talks about diligence a lot. बाइबल काम काजी के बारे में बहुत कुछ सिखाता है. How that a diligent man shall be made rich. कैसे एक काम काजी व्यक्ति धनी बनेगा. The Bible clearly declares it. बाइबल बिल्कुल साफ साफ उसके बारे में बताता है. Diligence is a very important thing. We must be diligent in whatever we do. काम काजी बहुत ही जरूरी है. जो कुछ भी हम काम करते हैं उसमें काम काजी होना जरूरी है. Increase cannot come unless we diligently and systematically and in a systematic way apply ourselves to it. वृद्धि जो है अपने आप ही हमारे पास नहीं आता है जब तक हम उसे सिस्टमैटिक रूप से अपनी जिंदगी में अप्लाई कर लें. I read a book many years ago by a great preacher, one of the greatest preachers of the 20th century, and he said, you know, if you can't preach, then don't preach. 20वीं शताब्दी के एक बहुत बड़े प्रचारक के एक पुस्तक को मैंने पढ़ा था, जो शताब्दी के बहुत ही बड़े प्रचारक हैं, वो कहते हैं कि अगर तुम प्रचारक नहीं बनना चाहते हो तो मत बनो. Go do something else, he said. कुछ और जाकर काम करो. You know, he says that if you're called to preach, then you develop yourself by the grace of God. Applying yourself diligently, you increase in that area. वो कहते हैं कि अगर तुम प्रचार काम करने के लिए बुलाए गए हो तो उस भाग में जो अपने आप को और उन्नति पाओ और डेवलप करो और उच्च श्रेणी तक जाओ. So diligence is very important. तो काम काजी बहुत जरूरी है.
But then obedience is also important. उसके बाद आज्ञाकारी भी बहुत जरूरी है। Obedience means going where God wants you to go, doing what God wants you to do, and so on. आज्ञाकारी का मतलब है कि जहाँ परमेश्वर तुम्हें जाना भेजना चाहता है वहाँ जाना, जो करवाना चाहता है उसे करना, ऐसा ही बात है। Following God's program, following God's timetable for your life. परमेश्वर के प्रोग्राम को, परमेश्वर के उस टाइम टेबल को फॉलो करना आपकी जिंदगी में। That is obedience. वही आज्ञाकारी है। Ready to do whatever God wants you to do. जो कुछ परमेश्वर तुमसे करवाना चाहता है उसे करने के लिए बिल्कुल तैयार रहना। That's obedience. वह आज्ञाकारी है। But obedience and diligence will surely, you know, put you at an advantage, but not without faith. पर आज्ञाकारी और काम काजी जो है तभी तुम्हें उन्नति को और ले जाएगा जब तुम्हारे अंदर विश्वास होगा। Faith is a very important element, and that's what I'm showing. विश्वास बहुत ही जरूरी भाग है, इसी के बारे में तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। Now this passage we've dealt with last week, you know, shows how faith is a very important key element. जो पद्धति आज हमने पढ़ा है, मैं दिखाना चाहता हूँ कि कैसे जिंदगी का बहुत ही मुख्य भाग है। Jesus used the natural things to illustrate spiritual things. यीशु ने जो प्राकृतिक वस्तुओं को चुनकर जो है आत्मिक बातें सिखाने की कोशिश की है। So he's talking about sowing and reaping, a simple principle of sowing and reaping. वह यहाँ पर जो बोने और काटने वाले उस विधि को दिखलाता है जो बहुत जरूरी है। So he says the kingdom of God works like this. It is as if a man would cast a seed into the ground. कहता है कि परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसा कोई मनुष्य भूमि पर बीज छींटे। A man casts the seed. उस मनुष्य के समान जो बीज छींटता है। God doesn't come and cast the seed for you. परमेश्वर आकर तुम्हारे लिए बीज नहीं बोता है। This is your part. ये तुम्हारा भाग है। You got to go, you got to plow the ground, you got to clear the space, and you got to get the ground ready and cast the seed. तुम्हें आगे बढ़ना होगा, तुम्हें जाकर जो है उस भूमि को सींचना होगा, तुम्हें जो है हल जोना होगा, वहाँ जाकर तुम्हें खुद जाकर बीज बोना होगा। After you do that, आपके करने के बाद, your job for the time being is over, then God's job begins. आपका काम जो खत्म हो जाता है, परमेश्वर का काम शुरू होता है। See, this is why faith is very important. इसीलिए विश्वास बहुत जरूरी है। After you cast the seed, the Bible says you go and sleep. इस बीज को बो जाने के बाद जो है बाइबल कहता है तुम जाकर सो जाओ। And rise night and day. और दिन रात जो है तुम उठकर जाग This goes on for many days and many months. ऐसे ही बहुत साल महीनों तक दिनों तक चलता है। You sleep, rise and sleep and rise and sleep and rise and this goes on. तुम जाकर सोइए फिर उठिए फिर सोइए फिर उठिए ऐसा ही चलता है। Then the seed springs up and grows up. उसके बाद जो है बीज में से अंकुर निकलने लगते हैं। He knows not how. वह खुद नहीं जानता है कि वह कैसे निकला। That means he didn't have anything to do with it. He just sowed it, but now God is playing his part. उसका मतलब है कि वह खुद नहीं जानता है कि वहाँ पर कैसा हुआ है, तो वह अपना भाग अभी दिखा रहा है। God is doing it. परमेश्वर उसे कर How रहा does है। God do it? कैसे परमेश्वर उसे करता he has है? He made the soil as a soil that will produce. उसने उस भूमि को ऐसा भूमि बना दिया है जो वहाँ से कुछ उत्पन्न करे। I didn't make the soil like that. मैंने उस भूमि को ऐसा नहीं बनाया I है। I didn't put the capacity to produce in the soil. उस भूमि में कुछ उपजाऊ लाने लायक क्षमता मैंने नहीं बनाई। No, I didn't make anything. नहीं, मैंने कुछ ऐसा नहीं बनाया। I just put the seed in there, but God has made the soil a producing soil. मैंने वहाँ पर सिर्फ जो उस बीज को बोया है और परमेश्वर ने उस भूमि से उस उपजाऊ को लाने लायक बनाया। Sometimes because of the curse that is upon the earth due to sin. कभी-कभी जो है पाप के कारण उस भूमि में जो श्राप है। What I mean is the world is not perfect in the perfect state and condition as it was when God first made it. उसका मतलब यह है कि जो परमेश्वर उस भूमि को बनाया उसके बाद जो पाप में गिर जाने के बाद संपूर्ण रीति से परफेक्ट रीति से वो भूमि ऐसा नहीं रहा। When Adam began, he didn't have to work so hard. जब आदम को जो काम करना पड़ा तो उसे कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ी। He simply sowed and it just produced. उसने बोया और वहां से उपजाऊ होने लगा। As soon as you sow, birds come and take it away. जैसे ही तुम बोते हो आजकल पक्षी आकर ले as soon as you sow, some insects come and eat it away. जैसे तुम बोते हो कोई कीड़े आकर खा जाते हैं। Sometimes you sow, the ground is not able to produce. कभी-कभी जब तुम बोते हो तो भूमि उसे ला नहीं पाती। The ground, the soil becomes hard and tough. जो भूमि है बहुत कड़क बन जाती है। It is not doing its job right. अपना काम ठीक रूप से नहीं कर पाती। It's all because of man's sin. ये सब जो है मनुष्य के पाप के कारण है। But God works with it. पर परमेश्वर उसे लेके काम करता है। God says, I will command a blessing upon the work of your hands. परमेश्वर कहता है कि तेरे हाथ की मेहनत पे मैं आशीष की आज्ञा करूंगा। So all I can do is sowing. I can't do anything about the ground. तो मैं सिर्फ जो है बोने वाला काम कर सकता हूँ, भूमि को लेकर मैं कुछ नहीं कर सकता। But God says you sow it and by faith you go to sleep and rise and I am going to work with the soil and I am going to make it produce with my blessing. परमेश्वर कहता है कि तू बोने के बाद जाकर सो फिर उठ फिर सो फिर जाकर उठ, मैं उसे बाहर लेकर आने वाले काम में लगा रहूंगा। So all that is God's part. तो वैसे परमेश्वर का भाग है।
ही क्रिएट्स द कैपेसिटी फॉर इट टू प्रोड्यूस, उसे उपजाऊ बनाने लायक क्षमता को परमेश्वर उत्पन्न करता है, the sunshine on it every day. वह हर दिन उस पर सूरज की किरणें डालता है, otherwise it can't grow. नहीं तो वह नहीं उग सकता, and he lets the rain rain on it. फिर उसके बाद जो बरसात उस पर बरसाता है, to water the earth. उस भूमि पर पानी देने लायक. So God is doing everything on his part. As soon as I have sown, he's working to make it happen. तो जैसे ही मैंने बोया है, परमेश्वर अपना भाग जो वहां पर करने लगता है कि वो अपने आप वहां से उगने लगे. God is doing it. परमेश्वर से कर रहा है. So it's a partnership. Increase is a partnership. तो ये वृद्धि जो है एक पार्टनरशिप की तरह है. You know, you can't just sleep at home and increase. तो आप घर में सोते सोते जो है वृद्धि नहीं पा सकते. You can't just pray and increase. आप प्रार्थना करके वृद्धि नहीं पा सकते. You know, you got to pray when you pray, but you got to sow when you've got to sow. जब आपको प्रार्थना करना है तब आपको प्रार्थना करना होगा, जब बोना है तो बोना होगा. So only when you have sown, then God begins to work at it, and even the impossible grounds begin to produce because of God's blessing. तब जब आप बोने लगोगे तो मैं कहता हूँ जो बिल्कुल नामुमकिन भूमि है वहां पर भी जो है परमेश्वर तुम्हारे लिए अच्छी फसल को उगा कर देगा. Exercises almighty power to make it happen. परमेश्वर अपने सर्वशक्तिमान उस सामर्थ को उपयोग करके जो है वहां पर उपजाऊ बना देता है. I believe that. मैं उसे भरोसा करता हूं. I believe that. मैं उसे भरोसा करता हूं. Even ministry is like that. सेवकाई भी ऐसा ही है. When we began ministry, and everybody told me this won't work. जब हम सेवकाई करते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये काम नहीं होगा. I think this will work, this won't work, they said. हम समझते हैं कि ये ऐसा नहीं होगा. But I believe that God will make it work. पर मैं भरोसा करता हूँ कि परमेश्वर से करवाएगा. The toughest thing, God will make it work. मुश्किल से मुश्किल काम जो है परमेश्वर वहाँ पर पूरा करेगा. That's not my part. वो मेरा भाग नहीं है. God gives me the easy part always. परमेश्वर मुझे हर वक्त आसान सा भाग देता है. That's why I like this deal with God, this partnership with God. He takes the most difficult and leaves me the least difficult. इसीलिए जो है परमेश्वर मुझसे हर वक्त जो है कठिन और मुश्किल काम अपना भाग लेकर आसान सा भाग मुझे दे देता है. Always remember this. हर वक्त इसे याद रखिए. I used to grow up thinking that God left me the hardest part and he's sitting there watching me having fun, you know. Letting me suffer, मैं बैठकर सोचा करता था कि परमेश्वर ने मुझे मुश्किल सा भाग दे दिया है और आसान सा भाग परमेश्वर ने ले लिया है, पर ऐसा कुछ नहीं है. परमेश्वर मुझे लेकर मजाक कर रहा है, ऐसा सोचता था. You know, ऐसा ही मैं सोचा करता था. My God, what a God! He's just looking at me, you know, and I can't even make it halfway through the day, you know. Through a whole day without sinning, you know, and he's looking at me and laughing at me. मैं सोचता था कि कितना बुरा परमेश्वर है, मैं इसको बहुत ही मुश्किल से कर रहा हूँ और मेरे लिए बहुत कठिनाई बन रही है और परमेश्वर बैठकर मुझे देख के हंस रहा है. And he's got me doing the toughest thing and he's got it made. और वह जो है मुझसे बिल्कुल मुश्किल से काम कराया जा रहा है और मुश्किल से काम करवा रहा है. But that is not so. पर वह ऐसा नहीं है. My whole attitude towards God has changed. मेरा पूरा जो मानसिक सत्ता परमेश्वर को बदल चुका है. I began to preach saying God is good. इसलिए मैं प्रचार करके कहता हूँ कि परमेश्वर भला परमेश्वर. It is because of these reasons. इन सभी कारणों के कारण कह रहा हूँ. Because God always does the easy part and lets me, God always does the hard part and lets me do the easy part. क्योंकि परमेश्वर हर वक्त जो है कठिन भरा भाग वो करता है और आसान भरा काम मुझसे करवाता है. Whenever you are worrying, you remember you are trying to do the hard part. जब जब आप चिंता कर रहे हो तो याद रख लीजिए आप कठिन भाग कर रहे हो. You better check from tomorrow. आप कल से जरा जांच कर लेंगे. When you're breaking your head over something. जब किसी चीज को लेकर अपना सर खपा रहे हो. And when you're pulling your hair. और जब अपने बालों को खींच रहे हो. Remember, that's not the part you're supposed to do. You are supposed to leave it to God and you are messing with it. You are meddling with God. अगर आप ऐसा कर रहे हो तो मैं तुमसे कहता हूँ कि आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं है. वह भाग परमेश्वर का है, आपको सारी चिंता उसमें डाल देने का. Become too difficult, then that means you are trying to do God's जब आपके लिए बहुत मुश्किल सा बन जाता है तो तुम्हें जो है परमेश्वर की ओर मोड़ लेना चाहिए. परमेश्वर भाग देना चाहिए. मेरा भाग बिल्कुल आसान है. God told me go to this place and preach. परमेश्वर ने मुझसे कहा है कि इस जगह में जाओ और प्रचार करो. I am supposed to preach every time. मुझे हर समय प्रचार करना चाहिए. Don't look at how many people are there. ये मत देखिए कितने लोग वहाँ पर हैं. Don't look at the building. ये बिल्डिंग को मत देखिए. I started in a hut. मैंने छोटी सी झोपड़ी में शुरू किया था. So don't look at anything. तो किसी चीज को मत देखिए. You know, don't look at whether they can pay you or not. वे आपको पे कर सकते हैं कि नहीं, ऐसा भी मत देखिए. He didn't tell me to look at that. उसने मुझे ये सब देखने के लिए नहीं कहा. He told me to just preach. उसने मुझसे कहा कि जाकर प्रचार करो बस. That's not difficult, is it? वो उतना मुश्किल नहीं है ना? I went to Bible college. I studied and I trained and I want to preach. मैं बाइबल कॉलेज गया, मैंने प्रशिक्षण लिया और मैं चाहता था कि मैं प्रचार करूं. I'm glad to preach. प्रचार करना मुझे बहुत खुशी है. So, you know, I want to preach and I preach. तो मैं प्रचार करना चाहता था और मैंने प्रचार भी किया.
आई डिडंट डू एनीथिंग, मैंने कुछ और नहीं किया, एंड गॉड ब्रॉट द पीपल, और परमेश्वर लोगों को लेकर, गॉड मेड इट हैपन, परमेश्वर ने उसे मेरे लिए बनाया, दैट गॉड ओनली हैज टू डू, और बस सिर्फ परमेश्वर ही कर सकता है। यू नो इफ गॉड डजंट गिव इंक्रीज यू कांट ब्रिंग फोर पीपल इनटू द चर्च, अगर परमेश्वर वृद्धि नहीं लेकर देगा तो तुम चार पांच लोगों कलीसिया में नहीं लेकर आ सकते, दे विल नेवर कम, यू नो, वे कभी नहीं आ सकते जिनको तुम लाना चाहते हो, दे विल नेवर कम, वे कभी नहीं आएंगे। You call them every Saturday, you go and say, please don't forget to come to church, they'll surely forget next day. हर रविवार जो है, हर शनिवार को जाकर उन्हें बुलाकर देखिए, वे जो है जरूर कलीसिया में नहीं आएंगे। It doesn't work that way. ऐसे वो काम नहीं होता। God didn't tell me to do that. परमेश्वर ने मुझसे वो काम करने के लिए नहीं कहा है। No. नहीं। God just told me, preach the gospel. परमेश्वर ने मुझसे कहा है कि जाकर प्रचार करो बस। Is that very difficult? क्या इतना मुश्किल है? I can preach with one. मैं एक से प्रचार कर सकता हूँ। I can preach with 100. 100 लोगों को रखकर भी प्रचार कर सकता हूँ। 100. 100 लोग। Right. ठीक है। I can preach with one also. मैं एक व्यक्ति को रखकर भी प्रचार कर सकता हूँ। Sometimes I preached with 2-3 people, you know. कभी-कभी दो तीन लोगों को रखकर भी मैंने प्रचार किया है। And I preached it just like I preached today. और आज जैसे प्रचार करो वैसे मैंने प्रचार किया है। With all that I knew. जो मैं जानता था उसे लेकर, and well prepared, अच्छी तैयारी करके, always giving them something, सब हर वक्त उन्हें कुछ देता था, because God told me to preach, क्योंकि परमेश्वर ने मुझे प्रचार करने के लिए कहा, the easy part is mine, आसान सा भाग मेरा है, hard part is God's, और कठिन भाग परमेश्वर, he will cause the rain to come down, वह जो है बरसात को मेरे लिए लेकर आएगा, just think if I try to cause it to rain, अगर मैं बरसात लेकर आऊं तो क्या होगा, I'll have to go and pull my hair out. फिर क्या होगा, अपने बालों को मुझे खींचना होगा. If my boss told me, you better make sure the sun is up tomorrow. अगर मेरा बॉस मुझसे कहे कि कल सूरज आ जाना चाहिए. My God, that will cause me to worry. हे भगवान, वो तो मुझे चिंता में डाल देगा. That is exactly what people are trying to do. वही जो है लोग करने की कोशिश कर रहे हैं. They are trying to do what only God can do. They are trying to do. That is why they are worried and that's why they are troubled. जो सिर्फ परमेश्वर ही कर सकता है, उसे ये लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए चिंतित हैं. And now they get so busy worrying about those things. And they fail to do the simple things that they can do and they must do. और अब वो इतने व्यस्त हो गए हैं कि आसान से कामों को करना नहीं चाहते हैं, बल्कि मुश्किल से कामों को ढूंढ ढूंढ कर अपनी ओर ले लेते हैं. They don't do the simple things. वे आसान से काम नहीं करते. They are worried about the big things. वे बड़ी चीजों को लेकर चिंतित हैं. That's the most amazing. These are the most amazing truths I've learned in life. ये जिंदगी में सीखे हुए बहुत ही अद्भुत सी सच्चाई है. God is like that. कि परमेश्वर वैसा है. I've got to believe. मुझे विश्वास करना होगा. When are you going to believe? कब आप भरोसा करने are वाले? Are you always going to worry and not believe? क्या हर वक्त आप चिंतित और न विश्वास करने वाले हो? Then you go ahead and worry. फिर तुम जाकर चिंता करते हो. It will never change one little thing. एक छोटी सी बात में भी कोई बदलाव नहीं आने वाला. When are you going to trust? कब आप भरोसा करने when वाले हो? When are you going to obey? कब आप आज्ञाकारी बनने when वाले हो? When are you going to be diligent? कब आप कामकाजी बनने God वाले हो? God says trust, obey and be diligent. परमेश्वर कहता है कि भरोसा करो, आज्ञाकारी बनो और विश्वास करो. God says don't worry. परमेश्वर कहता है कि चिंता मत करो. Don't be afraid. चिंता मत करो. Be strong. डरो मत, बलवान रहो. Trust. भरोसा करो. Obey. आज्ञाकारी बनो. And be diligent. और कामकाजी रहो. Have faith. विश्वास रखो. Obey. आज्ञा करो. And be diligent. और कामकाजी रहो. Can you do that? और क्या आप कर सकते हो? How many say you can do that? कितने लोग कहते हैं कि मैं ऐसा कर सकता हूं? That's all you got to do. That's all you can do. सिर्फ यही तुम कर सकते हो, उतना ही तुमसे हो सकता है. What can you do about your future? अपने भविष्य को लेकर आप क्या कर सकते हो? Some people have young people have their head down. कुछ जवान लोग जो हैं उनके सर नीचे झुक चुके हैं. Brother, I don't know what I am going to do. मुझे नहीं ब्रदर, पता नहीं मैं क्या करने वाला हूँ. First of all, don't talk like that. मैं कहता हूँ पहले ऐसे बात मत करो. Nobody will give you a job, you know. कोई तुम्हें कोई नौकरी नहीं देगा. First dress up nicely. सबसे पहले अच्छा ड्रेस कर लो. Look nice. दिखने में अच्छा दिखो. Smile good. अच्छा मुस्कुराओ. Have a positive attitude. बिल्कुल सकारात्मक सोचो. You can't do anything if God doesn't help you. You can't amount to anything. अगर परमेश्वर आपकी सहायता ना करे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते. Isn't that right? है कि नहीं? You trust in God. आप परमेश्वर पे भरोसा करो. You go on study. आप आगे बढ़कर पढ़िए. You be diligent in that. आप कामकाजी बनकर रहिए. You be obedient to God. आप आज्ञाकारी बनकर रहिए. You say to God every day, Lord, wherever you want me to go, I'll go. Whatever you want me to do, I'll do. परमेश्वर से कहिए कि हे परमेश्वर, जो आप करवाना चाहते हो मैं उसे करने के लिए तैयार हूँ. जहाँ भेजना चाहते हो मैं वही चाहूंगा. Who told you to worry about your future? अपने भविष्य को लेकर किसने तुम्हें चिंता करने के लिए कहा? Who told you to look at the economy? किसने तुम्हें आर्थिक स्थिति देखने के लिए कहा? Who told you to look at what is happening in the latest news? आज लेटेस्ट न्यूज में क्या हो रहा है उसे किसने देखने के लिए कहा? How many thousands are going to lose the job? कितने हजार बेरोजगार होने वाले हैं? What is happening in the IT industry? IT industry में क्या हो रहा है?
परमेश्वर वो सब देखने के लिए नहीं कहा। बिग फॉर योर माइंड, यू कांट कैरी दैट। वो आपके दिमाग के लिए बहुत बड़ा है, आप उतना समा नहीं सकते। यू आर टोल्ड टू ट्रस्ट, ओबे एंड बी डिलिजेंट। आपसे कहा गया है कि आप भरोसा करो, आज्ञाकारी बनो और विश्वास करो। कैन यू डू दैट? क्या आप उसे कर सकते हो? सो लिफ्ट अप योर हेड, तो अपने सर को उठाइए। लिफ्ट अप योर शोल्डर्स, अपने कंधों को उठाइए। स्माइल, मुस्कुराइए। एंड डू व्हाटएवर यू आर डूइंग डिलिजेंटली। जो कुछ भी आप कर रहे हो उसे कामकाजी रूप से करिए। डिलिजेंटली, बहुत ही कामकाजी रूप से पढ़िए। एंड लर्न योर जॉब डिलिजेंटली, अपने काम को सही रूप से सीखिए। बेटर एट इट एवरी डे, हर दिन और बेहतर बनते जाइए। बिकॉज़ गॉड हैज बेटर एंड बेटर थिंग्स प्लान्ड फॉर यू एंड ही विल ब्रिंग इट टू पास। क्योंकि परमेश्वर ने आपके लिए बेहतर से बेहतर काम रखे हैं, वह उन्हें आपकी जिंदगी में जरूर पूरा करेगा। डोंट ट्राई टू डू व्हाट गॉड ओनली कैन डू। जो परमेश्वर कर सकता है उसे करने की कोशिश मत कीजिए। आमेन, आमेन। द पॉइंट इज, डोंट ट्राई टू डू व्हाट गॉड अलोन कैन डू। पॉइंट यह है कि जो सिर्फ परमेश्वर कर सकता है उसे करने की कोशिश मत कीजिए। यू विल रियली गेट फ्रस्ट्रेटेड, बहुत ही थक जाओगे। यू डू व्हाट यू कैन डू, जो आप कर सकते हो उसे कीजिए। Leave the rest to God. बाकी चीजें परमेश्वर पर छोड़ दीजिए। And then what happens? और फिर क्या होता है? God begins to cause the increase. परमेश्वर वृद्धि लेकर आता है। How does he do it? वह कैसे करता है? I showed you in stages. मैंने बहुत कदमों में दिखाया। First the blade, then the ear, then after that the full corn in the ear. फिर अंकुर, फिर बाल, फिर बालों में तैयार दाना। Everything comes in a stage. सब कुछ जो है एक स्टेज में आता है। Is that right? है कि नहीं? You didn't go to school straight away to 12th standard. आप स्कूल में जो सीधा 12वीं कक्षा में नहीं चले गए। You go through LKG first. आपको पहले LKG पढ़ना होगा। Then UKG. फिर उसके बाद UKG. Then first standard. फिर उसके बाद पहली। As soon as you come to first standard, you feel like you've come arrived, you know. जैसे ही तुम फर्स्ट स्टैंडर्ड में आ जाते हो, आपको लगता है कि तुम बचकर बाहर आ गए हो। Now you got a number to put next year. अब जो आपके सामने नंबर लगाना पड़ता है। One. पहला। Right. You think number one. तुम समझते हो पहला नंबर वन। But you gotta go on stages. पर तुम्हें जो विभिन्न स्टेजों में जाना है। As the months go by, as the years go by, that's how success is built. जैसे ही महीने गुजरते हैं, साल गुजरते हैं, ऐसे ही जो सभी चीजें सफल होती हैं। 25 years ago when I looked around and thought, my God, you know. 25 साल पहले जब मैं मुड़कर देखता हूँ। I said, I leave it to you. मैं तो अब कहता हूँ परमेश्वर तुम पर छोड़ देता हूँ। Everything was hopeless. देखा तो बिल्कुल आशाहीन था। God, I give my life to you. हे परमेश्वर, मैं अपने जीवन तुम्हें देता हूँ। I'm just doing what you told me to do. You are in charge. जो आपने कहा उसी को कर रहा हूँ। आप ही मेरे इंचार्ज हो। I'm doing what you told me. जो आपने कहा वही मैं कर रहा हूँ। And you do what you're supposed to do. और जो आपने करना है वो मेरे लिए करिए। 25 years later, I look back. 25 साल बाद में पीछे मुड़कर देखता हूँ। It worked. अच्छा काम हुआ। That's why I'm telling you. इसलिए मैं कह रहा हूँ। Isn't that right? है कि नहीं? That's why I'm telling you. इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ। It was built little by little, blade, the ear, and the full corn in the ear. थोड़ा थोड़ा बनता गया अंकुर, फिर बाल, फिर उसके बाद बालों में तैयार दाना। Everybody is like that. सबके सब ऐसे ही हैं। They build their life little bit at a time, little bit at a time. अपनी जिंदगी को जो थोड़ा थोड़ा बनाने लगते हैं। Because that's how increase comes. क्योंकि ऐसे ही वृद्धि आती है। Not all together at one time. This is the law of life. Sowing and reaping works like this. सबका सब एक ही समय पर नहीं, बोना और काटना कदम पे कदम, स्टेप बाय स्टेप चलता रहता है। But then God, you know, when God causes the rain to come, the sun to shine, and the earth to bring forth, all of this God does. Then the time for harvest comes. फिर उसके बाद देखिए, सूरज की किरणें आती हैं, वर्षा आती है, बरसात आता है, सभी चीजें उगने लगती हैं। फिर उसके बाद जो है कटनी आती है। Now when the harvest comes again, you got to do something. और जब कटनी आती है तो वापस तुम्हें कुछ करना पड़ता है। Now that's what I want to talk about. और उसी के बारे में बात करना चाहता हूँ। I want to talk about that, you know, for some time because this is so important. थोड़ा समय लेकर मैं उसके बारे में बात करना चाहता हूँ क्योंकि ये बहुत ही जरूरी है। You've got to reap. तुम्हें काटना है। God will not reap. परमेश्वर नहीं काटेगा। Even when God sent the manna from heaven, they had to go and get it. जब परमेश्वर ने जब स्वर्ग से मन्ना दिया, तब उन्हें जाकर चुनना पड़ा। You know, you can't say God knows my address, He will send it. तुम नहीं कह सकते कि परमेश्वर मेरा एड्रेस जानता है, वो भेज सकता है ना? No, you have to go get it. नहीं, तुम्हें जाकर लेना होगा। You have to go out in the morning. You have to gather it. You have to bring it in. तुम्हें सुबह जाना होगा, तुम्हें जाकर बटोरना होगा, लेकर आना होगा। Is that right? है कि नहीं? You got to do it. तुम्हें जाकर करना होगा। Now reaping is your part. अब काटना जो है तुम्हारा भाग। You've got to reap. तुम्हें काटना है। God will not reap. परमेश्वर नहीं काटेगा। Even when God sent the manna from heaven, they had to go and get it. जब परमेश्वर ने जब स्वर्ग से मन्ना दिया, तब उन्हें जाकर चुनना पड़ा। You can't say God knows my address, He will send it. तुम नहीं कह सकते कि परमेश्वर मेरा एड्रेस जानता है, वो भेज सकता है ना? No, you have to go get it. नहीं, तुम्हें जाकर लेना होगा। You have to go out in the morning. You have to gather it. You have to bring it in. तुम्हें सुबह जाकर बटोरना होगा, लेकर आना होगा। Is that right? है कि नहीं?
to you, Jesus. Reaching my hand to yours, believing so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day. Oh,